अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है जमशेद हुसैन और आप देख रहे हैं जमशेद हुसैन यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम आए हुए थे हेड तोसा बिराज पे और इधर आके एक फ़ेवरेट सी हमारी चीज़ है मछली, और वो हम हर बार खाते हैं और वो खाते भी किन से हैं, सजाद भाई से। तो मैंने सोचा कि यार इनका भी इंटरव्यू कर लिया जाए और इनसे पूछ लिया जाए कि ये जो कारोबार कर रहे हैं कितने अरसे से कर रहे हैं और इनके पीछे की क्या है जो इतनी अच्छी मछली बना लेते हैं। आज हम इनसे यही गुफ्तगू करने वाले हैं और इंशाल्लाह आपको एक अच्छा आइडिया भी मिल जाएगा। तो बात करते हैं सजाद भाई से। अस्सलाम वालेकुम सजाद भाई। वालेकुम सलाम। सजाद भी थोड़ा ऊंचा बोलिएगा। वालेकुम सलाम भाईजान। सजाद भाई क्या हाल चाल? अल्हम्दुलिल्लाह सेट। सजाद भाई आप ये जो काम कर रहे हैं कब से कर रहे हैं? तकरीबन 12 साल था एकदम। 12 साल से जी सजाद भाई ये काम कर रहे हैं। तो ये आइडिया कहाँ से आया था, मतलब ख्याल कहाँ से आया था कि मछली बेचूं? बस ये सोचने उधर से दे दिया से दुकान लगिया पे उन्हें को देगा दुकान ऐसा खोल देती है। देखा देखी में दुकान खोल दी? जी देखा देखी। और आपको ये अंदाज़ा था कि आप इतनी अच्छी मछली बना लेंगे या फिर वैसे ही आपने बनाई और वो अच्छी हो गई? बस इरादा तो नहीं था, बस अल्लाह पाक ने तौफीक देती है करने का काम कारोबार। माशाल्लाह टेस्ट ही सही है। बेहतरीन बेहतरीन हो गया जी। अच्छा पहले तो ये बताएं कि ये आप ख़रीदते कहाँ से हैं और फिर ये इसका तरीक़ाकार क्या है बेचने का? बस खरीदना दुकान लगी अपन ठोक जाए इधर। अच्छा। फार्म दी मच्छी मिलती है, दरिया दी होती है। दरियाई और फार्मी दोनों? दोनों होने। अच्छा अच्छा। अच्छा फिर अगर फ़र्ज़ किया कि अगर कोई ये काम करना चाहे तो वो ये काम कितने पैसों में शुरू कर सकता है? तकरीबन पहले लाख महीने लाख 1.5 लाख महीने सामान गिन दें। इनका जो सेटअप है वो हम दिखाएंगे और ये सेटअप तकरीबन 1.5 लाख में शुरू हो जाएगा। और कितना एक माल हो डेली का बिक जाए जो ख़राब भी ना हो? बस लाख महीने तकरीबन 15-20 किलो मछली लाग बनी है अल्हम्दुलिल्लाह। और 15-20 किलो मछली में से क्या प्रॉफिट मार्जिन क्या है? बस रोज़ ही पर खर्चा मर्चा बाची होने चलो सरकार घर का चलता भी रहने वाले। खर्चा मतलब 1000, 1500, 2000? तकरीबन 2500 बाची होने। माशाल्लाह माशाल्लाह, वाल तो सही है। ये बताएंगे ये काम मतलब पूरा महीना चलता रहता है या ये इसमें मतलब सर्दियों में ज़्यादा गर्मियों में कम, ये इस तरह कुछ चक्कर है? बस गर्मी में घाट बिकती है, ज़्यादा सर्दियों में बिकती है। सही सही। और ये रेट में भी फ़र्क आ जाता होगा, सर्दियों में ज़्यादा हो जाता होगा? ये सर्दियों में मच्छी ज़्यादा महंगी होनी है। अच्छा अच्छा। नाले को मच्छी सस्ती होनी है तो घी महंगा होने। घी मतलब खाता वहीं पे आके खड़ा हो जाता है कि पहले सर्दियों में मछली महंगी होती है और गर्मियों में घी महंगा होता है, तो तकरीबन वही सूरत हाल रहती है। प्रॉफिट मार्जिन भी सुन लिया है आपने और ये काम बड़ा बेहतरीन सा है। इसके अलावा मेरे 2-4 दोस्त और भी हैं, इनके जो ठेके का काम करते हैं, ये अगर शायद ये भी जानते होंगे, शिराज खां होनी सादे का कुछ उनको जान देवे? तो जान दें। हाँ, वो मतलब ठेका लेते हैं और वो इस ठेकेदारी पे मछलियाँ फ़रोख्त करते हैं। फिर काम तो बरल ये बेहतरीन है अगर इसका ठेका ले लिया जाए, या फिर ये फूड आइटम तो यार कोई भी हो चलना ही चलना है, तो कहीं से भी शुरू कर लें इंशाअल्लाह ताला एक ब्रांड तक जा सकता है आपका काम। इसी के साथ इजाज़त चाहेंगे अपना सजाद भाई से भी। सजाद भी इजाज़त इंशाअल्लाह ठीक। और आपसे भी, और हम सजाद भाई से मछली भी खाएंगे। और पहले ही बता दूं कि मछली सजाद भाई की इंतहाई कमाल होती है और हम जब भी आते हैं तो हमारी कोशिश ये होती है कि इनसे ही खाएं। अगर आपका भी हेड तोसा बिराज पे चक्कर लगे तो एक बार सजाद भाई को ट्राई ज़रूर करें कम से कम। जलाल फ़िश पॉइंट इनका नाम है, इनकी दुकान का है, आप खुद ही बता दें। बल्कि जी दुकान का नाम जलाल फ़िश पॉइंट है और बदली करने पे मोहम्मद सजाद फ़िश पॉइंट लिखने पे। माशाल्लाह जी। अगर फ़र्ज़ किया है आप जब आएँ तो ये जलाल फ़िश की जगह क्या पता सजाद फ़िश लिखा हुआ हो, लेकिन ये है कि ये जो बंदा आप देख रहे हैं यही होगा इंशाल्लाह इधर भी। चलें जी, इजाज़त चाहेंगे, फिर मुलाकात होगी आपसे एक और नई वीडियो में। और ये वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर नहीं पसंद आई तो डिसलाइक करें, कोई मसला नहीं है। और हो सकता है कि ये वीडियो आपके मतलब की ना हो, तो शेयर करने का फ़ायदा ये होगा कि जिसको एक्चुअल में ज़रूरत है उस तक पहुँच जाएगी और उसकी ज़िंदगी बन जाए। इससे बड़ी बात की बात है कोई नहीं। चलें जी, अल्लाह हाफ़िज़।